हेलो जुले टेस्टले एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल गाइस। आज हम जा रहे हैं शिमला और आज का वीडियो होने वाला है कॉलेज टाइम फेवरेट ईटिंग पॉइंट्स। तो आपको मिलते हैं हम शिमला पहुंच के। लेट्स गो। हम पहुंच गए शिमला। अब हम जा रहे हैं हमारे फर्स्ट डे। मतलब इसको अपने यहाँ क्या मिलता है? मोमोज। इस मोमोज में ऐसा क्या स्पेशल है जो आप मुझे यहाँ तक लेके आई? बहुत टेस्टी लगता है मुझे ये मोमो। आज के स्टार गेस्ट हैं ये कंचे दीदी। अनिता हम तारी हम जो था नहीं डोमेयो वो मज़ूम से वो बता दो नहीं हाउस तो मोमो सिंपल यूज़ तो कौन तो लौंडा तांग लो मेरे सारो चॉकलेट पुडिंग खाएंगे यहाँ पे हम। sana ba maka bas auto sindo chocolate pudding how is it? मुझे बहुत पसंद है ये यम मैं यम्मी दिक्की दी लेके आते थे थैंक यू दिक्की दी। आपने इसको ये वाला खिलाया ना तभी इसने मुझे खिलाया आज जी। how is it? Very yummy. Thanks to me. Thanks to अजय दीदी। तृप्ति से खाया हमने जूस नॉर्मल शिमला रिफ्रेशिंग सस्ता कोरियन फोन रसम गोमी त खाल्दैन रिच के देन यो ल सस्ता जापानीज यहाँ है के सस्ता कोरियन है सब सस्ता जापानीज। अब हम लोग जा रहे हैं जो भी हो लंच करने जाएंगे। कंपटीशन में है अब हम लोग लंच करने जाएंगे। कहाँ चलना लंच करने? घूमेंगे फिरेंगे ऐश करेंगे और क्या। चंदा इतनी भी अटेंशन नहीं चाहिए। चाइना टाउन हम चाइना टाउन नहीं जाएंगे। हम जाएंगे ट्वाइस बिकॉज आई लव ट्वाइस। महक ये हमारे वेज पप्पा यहाँ का चिकन चुप्पा बहुत टेस्टी होता है। पर मैं वेजिटेरियन हूँ वेज भी टेस्टी है।
ये है वेज थूपा और आज हम हैं हरिबा चॉइस में। तो ये बहुत ही टेस्टी थूपा है। तो ये लक्ष्मी जी का थूपा है, मैंने ऐसे टेस्ट करने के लिए। अच्छा अच्छा आप टेस्ट करो अच्छा लग रहा है। बड़े खुद कैसा है टेस्ट हाँ तो मेरा चॉइस हमेशा बेस्ट होता है। हमारा वेज मंचूरियन और वेज फ्राइड राइस हम लिया कैसा है बहुत टेस्टी है। सुंदर कोई खाई बोलता है सर ये सुनता बा जिंदगी की चीजें ये सुनता बा आप दोनों पता नहीं वेज ग्यूमा खाने आए कुकीज खाने आए हम दोनों। ये हमारा लास्ट स्टेशन है, ये खा के हम निकल जाएंगे वापस। टकले सिर पे मारूंगा डंडा। लक्ष्मी का लास्ट स्टेशन। टेस्ट न्यान्या आप दोनों का फर्स्ट टाइम है, आप दोनों टेस्ट करो। नीम क्यों रखे ना मेरे चलो यहाँ तो अभी निकाल देंगे अभी। तो बाबूजी को बोलने दो आप, बाबू के चक्कर में थोड़ी पड़ना हमने। बाबू का काम होता है सुधा क्यों दोस्ता का करना तो हमने ही है। वेज क्यों मुझे मुझे मत सिया वेज ग्यूमा हम से इसको एंजॉय करेंगे इस ब्यूटीफुल व्यू के साथ। ये कान में छोड़ दो, निकाल दो। हाँ, कैसा है हजरत ये देखो लगा दिया ना मोबाइल में। मीठा मीठा जैसा खट्टा खट्टा जैसा स्पाइसी स्पाइसी पता नहीं कौन से सामना फर्स्ट टाइम सुना है और फर्स्ट टाइम टेस्ट किया है वेज ग्यूमा। मेरे दो पेटू बहन खाने पीने का बस यहीं तक थी आज की वीडियो। आई होप कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, और अगर आप शिमला जाओ तो ज़रूर चेकआउट करना। और चॉइस वाला जो टेस्ट था हमारे कॉलेज टाइम पे वो बिल्कुल ख़राब हो चुका है। उनका फ्राइड राइस हमें बहुत अच्छा लगता था, बट अब उनकी फ्राइड राइस की क्वालिटी ख़राब हो चुकी है। तो और भी थे जैसे हिमबेकर वगैरह, वहाँ का बर्गर बहुत टेस्टी होता है। तो उन जिन जगहों पे जा नहीं सके हम लोग, क्योंकि हमारा पेट भी फुल हो चुका था और हमारे पास टाइम भी नहीं था, तो हम वापस आ गए थे। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें और कमेंट कर दें कि आप लोगों को क्या सबसे ज़्यादा पसंद है। और बाय, थैंक यू।